थीबु रही से ही धारारे। धन जन गोपाल लक्ष्मी बड़ी जीव तोरा रे, वास्तु दोष रही गले थीबु जमपुर रे, वास्तु दोष रही गले थीबु जमपुर रे। सुधीवृंद, धर्म अर्थ काम ओ मोक्ष प्राप्ति, यह प्रत्येक मनुष्यर लक्ष्य। तबे एही लक्ष्य प्राप्ति पाई शरीर सुस्थ, मन शांत ओ बुद्धि निर्मल रहिबा एकांत आवश्यक। वास्तुविद्या अनुजाई निर्मित गृहरे रहिबा द्वारा मनुष्यकु एहा सहजरे प्राप्त हुए, कारण वास्तु तयारीरे पृथ्वी, आकाश, अग्नि, वायु ओ जल एही पंच महाभूतर उपयोगिता करा जायथाय। एणु एही वास्तु सिद्धांत द्वारा निर्मित गृहरे रहिबा द्वारा मनीष पंच महाभूतरु सर्वोत्तम लाभ पाई सौभाग्य, सार्थकता, धन, जन, मान, सम्मान आदि लाभ करे। हे साधुजन, सर्वप्रथमे आसंतु जानिबा एही विद्या किपरी संसार को आसिला। प्रथमे कहिले एही शिल्प शास्त्र कु बखाणी, बृहद्रथ जाई ताही विश्वकर्मा कु बुझाई, कहिले ए वास्तु शास्त्र जगत मंगल पाई। संसार रे प्रसरिला रखिबाकु धर्म रे, संसार रे प्रसरिला रखिबाकु धर्म रे। शांति रे कालतिपात करिबा पई वास्तु सिद्धांत अनुजाई गृह निर्माण करंतु, ओ पुरातन गृह रे वास्तु दोष थिले ताहा संशोधन करंतु। नूतन गृह निर्माण करिबा पई इच्छा करथिले वास्तु विद्या अनुजाई केउ क्षेत्र बा प्लॉट गृह निर्माण पाई उपयुक्त ताहा संपर्क रे आसंतु जानिबा। ब्राह्मण भूमि, क्षत्रिय भूमि, वैश्य भूमि ओ शूद्र भूमि, एहिपरि चारि जातिर क्षेत्र बा प्लॉट अछि। जेउ भूमि शुक्ल वर्ण, कसा, सुगंधयुक्त एवं खसा बा तिल बुणिले तीनि दिने गजा बाहरे, ताहा ब्राह्मण भूमि अटे। एठारे घर कले सुख मिले। जेउ जमि लाल वर्ण, खट्टा ओ रक्त गंधयुक्त, एठारे खसा बुणिले पांच दिन परे गजा बाहरे, ताहा क्षत्रिय भूमि। एही जमीरे घर कले ताहा राज्य प्रदान करिथाए। जेउ जमी हरिद्रा वर्ण, क्षीरगंध, पिता, तिल बा खसा बुणिले सात दिन परे गजा हुए, ताहा वैश्य भूमि। एठारे घर कले धन बढ़े। जेउ प्लॉट कोला रंग दुर्गंधयुक्त मीठा किंतु खसा बुणिले नौ दिन परे किंबा ताठारु डेरी रे गजा उठिथाए, सही जमी शूद्र जातीय। एठारे गृह निर्माण करिबा बा क्रय करिबा उचित नुह। काठ जानिब अग्निर डर, अंगार जदि बाहारे जानिब सेही जमीरे, गृह निर्माण करिले रोग पसी
ଜଳିବ ସରିରେ ଚିଠା ପଥର ଯଦି ହେ ବାହାରିଲା ଜାଣ ରେ ସେ ଜମିରେ ଘର କଲେ ବଢ଼ିଯିବ ଧନରେ ସେ ଜମିରେ ଘର କଲେ ବଢ଼ିଯିବ ଧନରେ ସୁଧୀବୃନ୍ଦ ଜମି ଖୋଳୁ ଖୋଳୁ ଯଦି ଖପରା ଅଙ୍ଗାର ଓ ଅସ୍ଥି ବାହାରେ ତେବେ ଏହା ବଂଶନାଶ କରେ। ସର୍ପଗର୍ତ୍ତ ହୁଙ୍କା କଉଡ଼ି କେଶ ବାହାରିଲେ ସେ ଜମିରେ ଘର କରିବା ଅନୁଚିତ। ଯେଉଁ ଭୂମିରେ ଘର କରିବେ ତାହାର ଉତ୍ତର ପୂର୍ବ ଐଶାନ୍ୟ ଦିଗରେ ନଦୀ ହ୍ରଦ ଜୋର ପୁଷ୍କରିଣୀ ବାମ୍ଫି କୂଅ ଏସବୁ ଜଳାଶୟ ଥିଲେ କିମ୍ବା ଜମିରେ ଆମ୍ବ ପିଜୁଳି କଦଳୀ ନଡ଼ିଆ ଗୁଆ ଅଁଳା କେଶର ନାରଙ୍ଗ ସିରିସା ଅଶୋକ ଟଗର ବଉଳ ମଲ୍ଲି ବେଲ ଆଦି ବୃକ୍ଷ ଥିଲେ ସେହି ଜମି ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ ଉପଯୁକ୍ତ ଅଟେ। ଜମିରେ ସମୀ ନିମ୍ବ ଓକ ବାଗୁଲା ଏସବୁ ପିତା ଓ କଷାଫଳ ଦେଉଥିବା ବୃକ୍ଷ ଥିଲେ ସେ ଜମି ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ ମଧ୍ୟମ ଧରଣ ଜମି ଅଟେ। କିନ୍ତୁ ଜମିରେ ଯଦି ଶୁଖିଲା ଘାସ ସିଜୁ କଣ୍ଟା ଗଛ ଧଳା ଅପରାଜିତା ତେନ୍ତୁଲି ପଳାଶ କୈଥ ଅସ୍ପନ୍ଦ ମଞ୍ଜ ଥିବା କଦଳୀ ଗଛ ବଣମଲ୍ଲି କୁନ୍ଦ ଏସବୁ ବୃକ୍ଷ ଥାଏ ସେଠାରେ ଗୃହ ତୋଳିବାକୁ ମନା। ଯେଉଁ ଜମିରେ ଘର କରିବ ତାହାର ଉତ୍ତର ଦିଗରେ ଗୋଟିଏ ଗାତ ବାହୁ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଖୋଳିବ। ଖୋଳିବା ପରେ ମାଟିକୁ ପୁଣି ସେହି ଗାତରେ ଭରିବ। ଯଦି ମାଟି ବଳି ପଡ଼େ ତାହା ଶ୍ରେଷ୍ଠ ଭୂଖଣ୍ଡ, ମାଟି ନ ବଳିଲେ ତାହା ମଧ୍ୟମ, କିନ୍ତୁ ଗାତ ପୂରିବାକୁ ମାଟି ଅଖଟ ହେଲେ ତାହା ନିକୃଷ୍ଟ ଅଟେ, ଗୃହ ନିର୍ମାଣ ପାଇଁ ତାହା ଅନୁପଯୁକ୍ତ ଅଟେ। ସେହିପରି 2.5 ଫୁଟ ଗାତ ଖୋଳି ଗାତ ମୁହଁ ଯାଏଁ ପାଣି ଭରି 120 ସେକେଣ୍ଡ ପରେ ଦେଖିବ ଯଦି ଗାତରେ ପାଣି ମୁହଁ ଯାଏ ଅଛି ତାହେଲେ ସେ ଭୂଖଣ୍ଡ ଶ୍ରେଷ୍ଠ। ଯଦି ପାଣି ଅଧାଅଧି ଥାଏ ତାହା ମଧ୍ୟମ, ଯଦି ପାଣି କିଛି ବି ନାହିଁ ସେ ଭୂଖଣ୍ଡ ନିକୃଷ୍ଟ ଅଟେ। ଏଣୁ ସେହି ଜମିରେ ଘର କରିବାକୁ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ରୂପେ ମନା ଅଛି। ଏଥର ଆସନ୍ତୁ ଶିଳ୍ପଶାସ୍ତ୍ର ଅନୁଯାୟୀ ଘରର ନକ୍ସା କିପରି ହେବା ଉଚିତ, କେଉଁଠାରେ କେଉଁ ଘର ରହିଲେ ଆମେ ଶାନ୍ତିରେ ରହିବା ତାହା ସମ୍ପର୍କରେ ଜାଣିବା। ଗୃହର ଜଳସ୍ରୋତ ଉତ୍ତର ପୂର୍ବ କୋଣରେ ରହିବା ଦରକାର। ଶୁଦ୍ଧ ଜଳ ଉତ୍ତର ପୂର୍ବ ଆଡ଼କୁ, ମଇଳା ପାଣି ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ଆଡ଼କୁ ହେବା ଦରକାର। ପାଣି ଟାଙ୍କି ଛାତ ଉପରେ ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ବାୟବ୍ୟ କୋଣ କିମ୍ବା ଉତ୍ତର ଦିଗରେ ମଧ୍ୟଭାଗରେ ରଖିବା ଉଚିତ। ଭୂମି ତଳେ ପାଣି ଟାଙ୍କି ରଖିବାକୁ ଚାହିଁଲେ ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ ପୂର୍ବ ଦିଗରେ ରଖିବେ। କୂଅ ଟ୍ୟୁବୱେଲ୍ ଐଶାନ୍ୟ ବା ଉତ୍ତର ପୂର୍ବରେ ଖୋଳିବେ। ଶୌଚାଳୟ ଦକ୍ଷିଣ ପଶ୍ଚିମ ନୈଋତ୍ୟ କୋଣ ବା ଦକ୍ଷିଣ ଦିଗର ମଧ୍ୟଭାଗ କିମ୍ବା ପଶ୍ଚିମ ଦିଗର ମଧ୍ୟଭାଗରେ ରଖିବେ। ଶୌଚ ହେବାବେଳେ ମୁହଁ ଦକ୍ଷିଣ କିମ୍ବା ପଶ୍ଚିମ ଆଡ଼କୁ ହେବା ନିହାତି ଦରକାର। ରୋଷେଇ ଘର ଜେନେରେଟର ମେନ୍ ସୁଇଚ୍ ଏସବୁ ଅଗ୍ନି ସମ୍ବନ୍ଧିତ କାର୍ଯ୍ୟ ଆଗ୍ନେୟ କୋଣ ଅର୍ଥାତ୍ ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ ଦିଗରେ ରଖିବା ଦରକାର। ରୋଷେଇ ଘରକୁ ଭଣ୍ଡାର ଘର ରୂପେ ବ୍ୟବହାର କରିବାକୁ ଚାହିଁଲେ ଐଶାନ୍ୟ ଓ ଆଗ୍ନେୟ କୋଣର ମଧ୍ୟଭାଗରେ ପୂର୍ବପଟ କାନ୍ଥ ପାଖରେ ଶସ୍ୟାଦି ଜିନିଷ ରଖିବେ। ଭୋଜନାଳୟ ବା ଡାଇନିଂ ରୁମ୍
पूर्व किंबा पश्चिम दिगरे तयारी करबा उचित। गृहर मुख्य द्वार ओ भोजन कक्षर द्वार मुहांमुही रखिबो नाही। ड्रॉइंग रूम को भोजनालय करबाकू चाहुतिले डाइनिंग टेबल ड्रॉइंग रूम किंबा भोजन कक्षर दक्षिण पूर्व दिगरे रखिबे। गृहर पूर्व ओ उत्तर दिग वायु पई सर्वाधिक खोला रखिबा दरकार। पूजा पाई ठाकुर घर टी तही भूखंड ऐशान्य कोणे रखिब कहली मुही। नैऋत कोण आड़कु रखिब पढ़ा घर को उत्तर पश्चिम कोणे रखिब भंडार टिकु। बायब ऐशान्य आउ पूर्व दिग मध्य रे रखिब बैठक खाना कहुचि मु सतरे रखिब बैठक खाना कहुचि मु सतरे। बेडरूम बा शयन कक्ष पश्चिम ओ बायव्य कोणर मध्य एवं दक्षिण पश्चिम कोण किंबा पश्चिम दिगरे रखिबा उचित। विवाहित युवक ओ गृहस्वामीक शयन कक्ष नैऋत ओ पश्चिम दिग मध्यरे एवं पिलांकर शयन कक्ष पश्चिम ओ बायव्य कोण मध्य भागरे। अतिथिंक शयन कक्ष बा गेस्ट रूम पूर्व दिगरे करिबा उचित। शयन कक्षरे गाधुआ घर शौचालय करिबाकु चाहिले पश्चिम किंबा उत्तर दिगरे रखिपारंति। सेवक बा सर्वेंट रूम उत्तर पश्चिम दिगरे रखिबे। अन्य मतरे दक्षिण पूर्व आग्नेय कोणरे मध्य रखा जाय पारे। कोठरी गुड़िक चारि कोण हबा दरकार। अधिक कोण घरे रहिबा उचित नुह। कोठरीर माप विषम हबा आदौ उचित नुह। यथा 20x19 10x9 8x7 इत्यादि। घरर नक्सा परे वास्तु पूजा करिबा दरकार। देवतांक आदेशरे वास्तु पुरुष मुह माड़ी सोइछन्ति। तांक मुख रहिला ऐशान्य कोणकु, पाद रहिला नैऋत कोणकु। एहांक शिर उपरे शिखी बा यज्ञाग्नि अवस्थित। तेणु पूजा समयरे तांकु स्मरण करिबा निहाति दरकार। सिंह कन्या तुला एही तीनि मासरे नैऋत कोणरे, बिछा धनु मकर एही तीनि मासरे वायव्य कोणरे, कुंभ मीन मेष ए मास मानकरे ऐशान्य कोणरे एवं वृष मिथुन कर्कट ए तीनि मासरे आग्नेय कोणरे वास्तु पूजा करिबे। एथर आसंतु जानिबा केबे गृह कार्य आरंभ कले अत्यंत शुभ होइथाय। त्रयोदशी तृतीया सप्तमी राशि घर काम आरंभिले होइब जान हे खुशी। बुधवार गुरुवार शुक्रवार जान सार एही काले शुभ देले पूर्णांग हेब से घर। पंचुक हरि शयन दिन जान भाई रे घर काम आरंभिले पूर्ण हेब नाई रे घर काम आरंभिले पूर्ण हेब नाई रे। सुधीवृंद गृह निर्माण पई शुक्ल पक्ष वैशाख
श्रावण मार्गशीर पौष फाल्गुन मास ओ द्वितीया पंचमी सप्तमी नवमी एकादशी त्रयोदशी तिथि गुड़िक शुभ अटे। वास्तुशास्त्र अनुसार भूखंड को बेष्टन कर रही एक चलमान नाग बासुकी भाद्रव आशिन्न कार्तिक नाग पूर्वमुखी हो सोइथाय। एणु यार पीठ उत्तर को ओ लांज पश्चिम को रही था। मार्गशीर पौष एवं माघ मास नाग दक्षिणमुखी हो बाम पार्श्वरे शयन करे। एणु यार पीठ पूर्व ओ लांज उत्तर को थाए। फाल्गुन चैत्र वैशाख मास नाग पश्चिमाभिमुख हो सोइथाय। एणु यार पीठ दक्षिण ओ लांज पूर्व दिग को थाए। ज्येष्ठ आषाढ़ एवं श्रावण यही सब मास नाग उत्तरमुखी हो बाम कड़माड़ी सोइथाय। यही समय पीठ पश्चिम लांज दक्षिण दिग को रही थाए। नागर मुंडरे शुभ देले गृहस्वामीर मृत्यु हुए। नागर पीठी देले स्त्री और पुत्र मृत्यु हुए। लांजरे शुभ देले सर्वनाश होता है। एणु गृह शुभ देवा बेले नाग विचार करी नागर क्रोड़ रे शुभ देवा उचित। एथर आसंतु जानिबा केउ गृह की रंग देवा उचित। सुधीवृंद एतद भिन्न जदि आपण धन रखिबा स्थान बा स्ट्रॉंग रूम करिथांती तबे टाइल रंग हलदिया रखिबे। बेडरूम रंग फिका गोलापी धूसर घन नील एवं गाढ़ सबुज हवा उचित। स्टोर रूम बा भंडार घर रंग धला नील किंबा हलदिया रखिले बहुत भल। बैठक खाना बा ड्रॉइंग रूम रंग धला हलदिया नील सबुज रंग यही सब दे बहुत भल। जदिओ घर रंग गृहकर्ता रुचि उपर निर्भर करे, तथापि वास्तुविद्या अनुसार घर रंग दे शुभ फल मिलता है। ये तो गला रंगर कथा। एथर आसतु जाणी क्यों शुभ मुहूर्त प्रथम गृह को प्रवेश करिबा उचित। प्रवेश कले अति शुभ हुए रे।
उत्तरा फाल्गुनी, उत्तरा षढ़ा, उत्तरा भाद्रपद, रोहिणी, मृगशिरा, चित्रा, अनुराधा एवं रेवती एही शुभ नक्षत्र दिन गृहरे प्रवेश उत्तम अटे एवं शुक्लपक्ष द्वितीया तृतीया पंचमी षष्ठी सप्तमी दशमी एकादशी त्रयोदशी आदि तिथि मानकरे गृह प्रवेश शुभप्रद अटे। जदि पुरातन गृह मरामति करी प्रवेश करिबाकु चाहुथांती तेबे मार्गशिर माघ फाल्गुन ज्येष्ठ कार्तिक श्रावण वैशाख ज्येष्ठ मास शुक्लपक्ष सोमवार बुधवार गुरुवार शुक्रवार शतभिषा पुनर्वसु स्वाति धनिष्ठा अनुराधा रोहिणी रेवती मृगशिरा उत्तरा फाल्गुनी उत्तरा षढ़ा उत्तरा भाद्रपद यही सब नक्षत्र दिन प्रवेश कले गृहकर्ताकर मंगल होता है। नूतन हो बा पुरातन हो गृह प्रवेश करने पूर्व गणेशंक पूजा नवग्रह शांति वास्तु शांति करी स्त्रीलोक कांधरे जलपूर्ण कलश धरी घर चारिपटे फूल पकई पकई परिक्रमा करी एरुंडी बंधकु पूजा करी स्वामींक सह बा घरर मुख्यंक सह उत्तर पूर्व कोणरे निर्मित घर को आग जीवा दरकार एवं स्वामींक सह वास्तुस्पर्त प्रति जाति हचस्मान त्वावेशो अति भीवो भवात् जतत मेह प्रति नमो जुषस्वथम नो भव द्विपदशा चतुष्पदे। यही श्लोक अर्थात हे वास्तुदेव आम्भे माने तुमर अनुरक्त भक्त अटु आमर प्रार्थना शुणी ए गृहरे रहुथिबा समस्त द्विपद मनीष ओ चतुष्पद पशुंकर स्वास्थ्य भल रखि सुख शांति प्रदान करंतु एहा कहि प्रणाम करिबा उचित। आमे तो गृह को प्रवेश करिगले किंतु गृह को प्रवेश कला परे गृह को सजेबा किपरि आसंतु से विषय जानिबा। पश्चिम पाखे निश्चय जान रखिबु शिव इंद्र सूर्य देव मूर्ति जदि पाई थीब पश्चिम दिग को तांक मुह जे तमे रखिब गणेश कुबेर दुर्गा हनुमान थिले रे तांक मुह नैऋत को रखी बटी भल हे तांक मुह नैऋत को रखी बटी भल हे। सुधीवृंद पुरुणा मंदिरु मूर्ति आनि रखिबो नाही कांथ ठारु एक इंच छाड़े मूर्ति सबू रखिबो पूजा घर होमकुंड दक्षिण पूर्व आग्नेय कोणरे रखिबो महाभारतर छवि पशुपक्षीकर छवि ठाकुर घरे आंकिबो नाही रोसई घरे गैस चूला स्टोव हिटर आदि आग्नेय कोणरे रखिबो डाइनिंग टेबुल रोसई घरे पकेबाकु चाहिले एहा उत्तर पश्चिम किंबा पश्चिम कड़कु रखिबो दक्षिण पूर्व दक्षिण पश्चिम कड़े फ्रिज रखिबो पीवा पानी उच्चा जगार रखिबो सोफा सेट भारी जिनिष शोकेस ए सबु पश्चिम किंबा दक्षिण कोणरे रखिबो ड्रॉइंग रूम रो टीवी दक्षिण पूर्व कोणरे लगेबो टेलीफोन दक्षिण पूर्व ओ उत्तर दिगरे रखिबो कूलर पश्चिम कोणरे रखिबा को भूलिबे नाही बेडरूम रे दक्षिण दिग को मुंड करी सोइबे खट दक्षिण पश्चिम कोणर दक्षिण किंबा पश्चिम पटरे पकेबे ड्रेसिंग टेबल उत्तर दिगर पूर्व पटकु रखिबे भंडार घरे आलमीरा रैक पश्चिम किंबा दक्षिण पटरे रखिबे वर्षक पई व्यवहार होतिबा चाउल गहम बिरी मुग बादाम आदि को दक्षिण पश्चिम नैऋत्य कोणरे रखिबे। एथरा आसंतु भड़ा घर सरकारी क्वार्टर रे किछि भी भंगा भंगी नकरी
वास्तुदोष किपरि संशोधन करिबाकु हबो से विषय जानिबा। पंचमुखी हनुमान चित्र आनी दियो थोई ए परी भावरे तुओ जे परी हे तांको मुह नळकूप आरकु हे रही बहे जानी था बहे से ही कांथे गणेश मूर्ति रखी देव हे से ही कांथे गणेश मूर्ति रखी देव हे। घरे जदि अशांति कलह जमी विवाद देह पीड़ा आदि लगी थाए तबे परिवार रो प्रत्येक व्यक्ति गायत्री मंत्र 108 थर पाठ कले वास्तुजनित कुप्रभाव मुक्ति मिले। गृहरे शांति पाई प्रति संक्रांति दिन पंचदेवता वास्तुदेव ग्रह मानंक पाई होम करे घर सारा झुणा धुआं देले शुभ फल मिलिथाय। वास्तु भूमि दोष किंबा गृह भाग दक्षिण पश्चिम नैऋत्य कोण को वृद्धि हेतिले एही कोण रे हनुमान मंदिर चूड़े लगिथिबा पताकाटी आनी बाउंसरे बांधि पोतंतु। जदि पूर्व दिगरे वास्तु दोष अछि तेबे सूर्यंकु पूजा करी सोइबा खट तले तंबा पात्र रे जल रखि सोइबे नचेत तकिया तले लाल चंदन काठ रखि सोइबे। जदि पश्चिम रे वास्तु दोष अछि तेबे शनि को पूजा करी खट तले लौह पात्र रे जल रखि सोइबे। बुध को पूजा करी तकिया तले स्वर्ण रखि सोइबे। दक्षिण रे वास्तु दोष थिले मंगल को पूजा करी खट तले कंसा पात्र रे जल रखि सुना रूपा मिश्रित आभूषण तकिया तले रखिबे। मने रखिबे प्रति संक्रांति रे घरे होम करिबा सबुठारु भल। तोली बुज दिरे घर वास्तु पूजा कर रे सुख शांति पाउथिबु रही सेही घर रे। तोली बुज दिरे घर वास्तु पूजा कर रे सुख शांति पाउथिबु रही सेही घर रे। धन जन गोपाल लक्ष्मी बड़ी जीव तोर रे वास्तु दोष रही गले जीव जमपुर रे वास्तु दोष रही गले जीव जमपुर रे वास्तु दोष रही गले जीव जमपुर रे वास्तु दोष रही गले जीवु जमपुर रे। त्रयोदशी तृतीया सप्तमी राशि घर काम आरंभिले होइब जान हे खुशी। बुधवार गुरुवार शुक्रवार जान सार एही काले शुभ देले पूर्णांग हेब से घर। पंचुक हरि शयन दिन जान भाई रे घर काम आरंभिले पूर्ण हेब ना
काम आरंभिले पूर्ण हेब नाही रे। सुधीवृंद, गृह निर्माण पई शुक्ल पक्ष वैशाख श्रावण मार्गशीर पौष फाल्गुन मास और द्वितीय पंचमी सप्तमी नवमी एकादशी त्रयोदशी तिथि गुड़िक शुभ अटे। वास्तुशास्त्र अनुसार भूखंड को बेष्टन कर रही एक चलमान नाग बासुकी भाद्रव आशिन्न कार्तिक नाग पूर्वमुखी हो सोई थाए, एणु यार पीठी उत्तर को और लांज पश्चिम को रही थाए। मार्गशीर पौष एवं माघ मास नाग दक्षिणमुखी हो बाम पार्श्वरे शयन करे, एणु यार पीठी पूर्व और लांज उत्तर को थाए। फाल्गुन चैत्र वैशाख मासरे नाग पश्चिमाभिमुख हो सोई थाए, एणु यार पीठी दक्षिण और लांज पूर्व दिग को थाए। ज्येष्ठ आषाढ़ श्रावण यही सब मासरे नाग उत्तरमुखी हो बाम कड़माड़ी सोई थाए। यही समय रे पीठी पश्चिम लांज दक्षिण दिग को रही थाए। नागर मुंडरे शुभ देले गृहस्वामीर मृत्यु हुए। नागर पीठी देले स्त्री और पुत्रर मृत्यु हुए। लांजरे शुभ देले सर्वनाश होता। एणु गृह शुभ देवा बेले नाग विचार करी नागर क्रोड़े शुभ देवा उचित। एथर आसंतु जानिबा केउ गृह की रंग देवा उचित। सुधीवृंद, एतद् भिन्न जदि आपण धन रखिबा स्थान बा स्ट्रॉंग रूम करिथांती तेबे टाइल रंग हळदिया रखिबे। बेडरूम रंग फिका गोलापी धूसर घन नील एवं गार्ड सबुज हवा उचित। स्टोर रूम बा भंडार घर रंग धला नील किंबा हळदिया रखिले बहुत भल। बैठक खाना बा ड्रॉइंग रूम रंग धला हळदिया नील सबुज रंग यही सब देले बहुत भल। जदिओ घर रंग गृहकर्ता रुचि उपर निर्भर करे, तथापि वास्तुविद्या अनुसार घर रंग देले शुभ फल मिलता है। ये तो गला रंगर कथा। एथर आसंतु जानिबा केउ शुभ मुहूर्त रे प्रथमे गृह को प्रवेश करिबा उचित। हरे
प्रवेश कले अति शुभ हुए रे। गृह रे प्रवेश कले अति शुभ हुए रे। उत्तरा फाल्गुनी, उत्तरा षढ़ा, उत्तरा भाद्रपद, रोहिणी, मृगशिरा, चित्रा, अनुराधा एवं रेवती एही शुभ नक्षत्र दिन गृहरे प्रवेश उत्तम अटे एवं शुक्लपक्ष द्वितीया, तृतीया, पंचमी, षष्ठी, सप्तमी, दशमी, एकादशी, त्रयोदशी आदि तिथि मानंकरे गृह प्रवेश शुभप्रद अटे। जदि पुरातन गृह मरामति करि प्रवेश करिबाकु चाहुथांति तेबे मार्गशिर, माघ, फाल्गुन, ज्येष्ठ, कार्तिक, श्रावण, वैशाख, ज्येष्ठ मास शुक्लपक्ष, सोमवार, बुधवार, गुरुवार, शुक्रवार, शतभिषा, पुनर्वसु, स्वाति, धनिष्ठा, अनुराधा, रोहिणी, रेवती, मृगशिरा, उत्तरा फाल्गुनी, उत्तरा षढ़ा, उत्तरा भाद्रपद यही सब नक्षत्र दिन प्रवेश कले गृहकर्ताकर मंगल होता है। नूतन हो बा पुरातन हो गृह प्रवेश करिबा पूर्वरु गणेशंक पूजा, नवग्रह शांति, वास्तु शांति करी स्त्रीलोक कांधरे जलपूर्ण कलश धरी घर चारिपटे फूल पकई पकई परिक्रमा करे एरुंडी बंधकु पूजा करी स्वामींक सह बा घरर मुख्यंक सह उत्तर पूर्व कोणरे निर्मित घरकु आग जीवा दरकार एवं स्वामींक सह वास्तुस्पर्त प्रति जाति हचस्मान त्वावेशो अति भीवो भवात् जतत मेह प्रति नमो जुषस्वथम नो भव द्विपदशा चतुष्पदे। यही श्लोक अर्थात हे वास्तुदेव आम्भे माने तुमर अनुरक्त भक्त अटु आमर प्रार्थना शुणी ए गृहरे रहुथिबा समस्त द्विपद मनीष ओ चतुष्पद पशुंकर स्वास्थ्य भल रखे सुख शांति प्रदान करंतु। एहा कोई प्रणाम करिबा उचित। आमे तो गृह को प्रवेश करिबा किंतु गृह को प्रवेश कला परे गृह को सजेबा कि परे आसंतु से विषय जानिबा। पश्चिम पाखे निश्चय जान रखिबु शिव इंद्र सूर्य देव मूर्ति जदि पाई थिबो पश्चिम दिग को तांक मुह जे तमे रखिबो गणेश कुबेर दुर्गा हनुमान थिले रे ତାଙ୍କ ମୁହଁ ନୈରୁ ତାକୁ ରଖିବଟି ଭଲ ହେ ତାଙ୍କ ମୁହଁ ନୈରୁ ତାକୁ ରଖିବଟି ଭଲ ହେ। ସୁଧୀବୃନ୍ଦ ପୁରୁଣା ମନ୍ଦିରରୁ ମୂର୍ତ୍ତି ଆଣି ରଖିବ ନାହିଁ କାନ୍ଥଠାରୁ ଏକ ଇଞ୍ଚ ଛାଡ଼ରେ ମୂର୍ତ୍ତି ସବୁ ରଖିବ ପୂଜାଘର ହୋମକୁଣ୍ଡ ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ ଆଗ୍ନେୟ କୋଣରେ ରଖିବ ମହାଭାରତର ଛବି ପଶୁପକ୍ଷୀଙ୍କର ଛବି ଠାକୁର ଘରେ ଆଙ୍କିବ ନାହିଁ ରୋଷେଇ ଘରେ ଗ୍ୟାସ୍ ଚୁଲା ଷ୍ଟୋଭ୍ ହିଟର୍ ଆଦି ଆଗ୍ନେୟ କୋଣରେ ରଖିବ ଡାଇନିଂ ଟେବୁଲ ରୋଷେଇ ଘରେ ପକାଇବାକୁ ଚାହିଁଲେ ଏହା ଉତ୍ତର ପଶ୍ଚିମ କିମ୍ବା ପଶ୍ଚିମ କଡ଼କୁ ରଖିବ ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ ଦକ୍ଷିଣ ପଶ୍ଚିମ କଡ଼ରେ ଫ୍ରିଜ୍ ରଖିବ ପିଇବା ପାଣି ଉଚ୍ଚା ଜାଗାରେ ରଖିବ ସୋଫା ସେଟ୍ ଭାରି ଜିନିଷ ଶୋକେସ୍ ଏସବୁ ପଶ୍ଚିମ କିମ୍ବା ଦକ୍ଷିଣ କୋଣରେ ରଖିବ ଡ୍ରଇଂ ରୁମ୍ର ଟିଭି ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ କୋଣରେ ଲଗାଇବ ଟେଲିଫୋନ୍ ଦକ୍ଷିଣ ପୂର୍ବ ଓ ଉତ୍ତର ଦିଗରେ ରଖିବ କୁଲର୍ ପଶ୍ଚିମ କୋଣରେ ରଖିବାକୁ ଭୁଲିବେ ନାହିଁ ବେଡ୍ରୁମ୍ରେ ଦକ୍ଷିଣ ଦିଗକୁ ମୁଣ୍ଡ କରି ଶୋଇବେ ଖଟ ଦକ୍ଷିଣ ପଶ୍ଚିମ କୋଣର ଦକ୍ଷିଣ କିମ୍ବା ପଶ୍ଚିମ ପଟରେ ପକାଇବେ ଡ୍ରେସିଂ ଟେବୁଲ୍ ଉତ୍ତର ଦିଗର ପୂର୍ବ ପଟକୁ ରଖିବେ ଭଣ୍ଡାର ଘରେ ଆଲମିରା ରିୟାକ୍ ପଶ୍ଚିମ କିମ୍ବା ଦକ୍ଷିଣ ପଟରେ ରଖିବେ ବର୍ଷକ ପାଇଁ ବ୍ୟବହାର ହେଉଥିବା ଚାଉଳ ଗହମ
ବିରି, ମୁଗ, ବାଦାମ ଆଦିକୁ ଦକ୍ଷିଣ ପଶ୍ଚିମ ନୈଋତ୍ୟ କୋଣରେ ରଖିବେ। ଏଥର ଆସନ୍ତୁ ଭଡ଼ାଘର ସରକାରୀ କ୍ୱାର୍ଟରରେ କିଛି ବି ଭଙ୍ଗାଭଙ୍ଗି ନକରି ବାସ୍ତୁଦୋଷ କିପରି ସଂଶୋଧନ କରିବାକୁ ହେବ ସେ ବିଷୟରେ ଜାଣିବା। पंचमुखी हनुमान चित्र आनी दियो थोई ए परी भावरे तुओ जे परी हे तांको मुह नळकूप आरकू हे रही बहे जानी था से ही कांथे गणेशंक मूर्ति रखी देव हे से ही कांथे गणेशंक मूर्ति रखी देव हे। घरे जदि अशांति कलह जमी विवाद देह पीड़ा आदि लागी थाए तबे परिवार रो प्रत्येक व्यक्ति गायत्री मंत्र 108 थर पाठ कले वास्तुजनित कुप्रभाव रु मुक्ति मिले। गृहरे शांति पाई प्रति संक्रांति दिन पंचदेवता वास्तुदेव ग्रह मानंक पाई होम करी घर सारा झुणा धुआ देले शुभ फल मिलिथाय। वास्तु भूमि दोष किंबा गृह भाग दक्षिण पश्चिम नैऋत्य कोण को वृद्धि हेतिले एही कोण रे हनुमान मंदिर चूड़ा रे लागिथिबा पताकाटी आनी बाउंसरे बांधि पोतंतु। जदि पूर्व दिगरे वास्तु दोष अछि तबे सूर्यंकु पूजा करी सोइबा खट तले तंबा पात्र रे जल रखि सोइबे नचेत तकिया तले लाल चंदन काठ रखि सोइबे। जदि पश्चिम रे वास्तु दोष अछि तबे शनि को पूजा करी खट तले लौह पात्र रे जल रखि सोइबे। बुद्ध को पूजा करी तकिया तले स्वर्ण रखि सोइबे। दक्षिण रे वास्तु दोष थिले मंगल को पूजा करी खट तले कंसा पात्र रे जल रखि सुना रूपा मिश्रित आभूषण तकिया तले रखिबे। मन रखिबे प्रति संक्रांति रे घरे होम करिबा सबुठारु भल। तोळीबु जदि रे घर वास्तु पूजा कर रे सुख शांति पाउथिबु रही सेही घर रे। तोळीबु जदि रे घर वास्तु पूजा कर रे सुख शांति पाउथिबु रही सेही घर रे। धन जन गोपाल लक्ष्मी बड़ी जीव तोर रे वास्तु दोष रही गले जीवु जमपुर रे। वास्तु दोष रही गले जीवु जमपुर रे। वास्तु दोष रही गले जीवु जमपुर रे। वास्तु दोष रही गले जीवु जमपुर रे।